आज बात करेंगे अस्थाकाइंड एलएस ड्रॉप के बारे में, जो मैनकाइंड कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसके कॉम्बिनेशन में लियोसाल-ब्यूटामॉल, एम्ब्रोक्सल, गुआनफेंसिन रहता है। बात करेंगे इसके यूज़ के बारे में। इस ड्रॉप का यूज़ न्यूबॉर्न बेबी यानी कि 1 साल तक के बच्चों में किया जाता है। अगर जब बच्चों में खांसी आना, बलगम के साथ खांसी आना, सांस फूलना या रेस्पायरेशन से जो भी समस्या होती हैं, उन सभी कंडीशन में इसको डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। इसका जो मैक्सिमम डोज रहता है 2 से 3 टाइम। खुद से यूज़ ना करें, अपने डॉक्टर की सलाह से दें। थैंक यू।